Hello class, as I told you earlier, today I will teach you ordinal numbers. Okay, page number 27, ordinal numbers. An ordinal number is one generalization of the concept of a natural number that is used to describe a way to arrange a collection of objects in order, one after another. Okay, in simple way and in easy way you can say for easy way you can say it is a way to arrange a collection of object in order one after another. So the words first, second and third and so on are called ordinal numbers or ordinals. Okay, here we describe ordinal numbers. It is a way to arrange a collection of object in order वन आफ्टर अनदर, या एक तरीका है जिससे हम किसी कलेक्शंस को एक के बाद एक क्रम में हम डिनोट करते हैं, उसे बताते हैं, अरेंज करते हैं. फॉर दिस द वर्ड्स फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड एंड फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ सो ऑन, ऐसे ही जो नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, क्या कहलाते हैं, ऑर्डिनल नंबर्स कहलाते हैं. क्लियर? सो हियर वन for first, two, second, three, third, clear, four, fourth, five, fifth, okay, six, sixth, seventh, eighth, okay, ninth, for ten, we write tenth, okay. In short way, we write here first. Clear? ऐसे भी आप लिख सकते हो. Now, come to the exercise. Here, your exercise is circle the object that corresponds to the ordinal numbers on the left. Okay? आपको बताने हैं कि आपका जो नंबर है वो ऑब्जेक्ट दैट कॉरिस्पॉन्ड टू द ऑर्डिनल नंबर्स ऑन द लेफ्ट. हियर लेफ्ट से आपका जो ऑब्जेक्ट है वो थर्ड पोजीशन पे है. हियर तो इस यहाँ थर्ड है, आपको बताने हैं एट्थ पोजीशन पे है, तो लेफ्ट साइड से आप किसे सर्कल करोगे. तो हियर फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवेंथ एंड एट्थ. तो वी बिकॉज दिस इज द राइट साइड एंड दिस इज द लेफ्ट साइड. हियर क्वेश्चन सेज नंबर्स ऑन द लेफ्ट, दैट्स व्हाई वी गोइंग टू दिस वे. हियर नंबर फिफ्थ वन फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ, दैट्स व्हाई वी सर्कल द
फिफ्थ है इसके. क्लियर. नेक्स्ट क्वेश्चन सेज राइट द ऑर्डिनल अगेंस्ट द नंबर हियर 2 फॉर सेकंड दैट्स व्हाई 5 फॉर फिफ्थ. व्हाट वी राइट हियर फिफ्थ 6th 7th ओके एंड 9th. एनी प्रॉब्लम. अगेन राइट द नंबर्स अगेंस्ट द ऑर्डिनल ओके 1 फॉर फर्स्ट तो देन 3 फॉर थर्ड फॉर फोर्थ वी राइट हियर 4 6th फॉर 6th एंड 10th फॉर 10. क्लियर. टू डिजिट नंबर. नाउ वी ऑन टू डिजिट नंबर्स हियर here we for example take the numbers 25. In ones place we write 5 bits and in tens place we write 2 bits. 25 2 tens because of in tens place 2 that's why we leave 2 tens and 5 in ones place that's why we write here 5 ones. So 2 in tens and 5 in ones, that's why 25. Clear? So, same as look at the boxes and write the numbers in the boxes. You have to see bits, count and write. Here, in ones place, 3 bits are here. So, we write here 3. Tens place, 2. That's why we write here 2. Very simple. Next, in ones place, here 4 numbers, 4 bits and here 3. So, 34. In this question, 3 in ones place and 4 in tens place. That's why our answer is 43. Okay. Next question says draw the bits for the numbers given in the boxes. Here number of bits जो हैं वो हमें draw करने हैं और numbers दिए गए हैं. Bits draw करने हैं. In ones place here 5 that's why we draw 5 bits in the abacus. 4 and 5 and here 1. Clear? Same as आपको ये क्वेश्चंस करने हैं. इन वंस प्लेस हियर 1 दैट्स व्हाई 1 बिट इज हियर एंड हियर 2 दैट्स व्हाई वी ड्रॉ 2 बिट्स. क्लियर. नेक्स्ट क्वेश्चन 2 इन वंस प्लेस एंड 3 इन टेंस प्लेस. क्लियर. डन. 3 डिजिट नंबर ओके हियर we all know 99 is the greatest 2 digit number. That is if we add 1 in 99 then we get 3 digit number. 100 is smallest 3 digit number and 999 is the greatest 3 digit number. Clear. Our smallest 3 digit number is 100. It means ki hamara third number jo hai 3 digit number jo hai 100 se hi start hota hai. उसके पीछे बिफोर हमें जो है वो 2 डिजिट नंबर्स ही होते हैं. तो क्लियर. हियर काउंट द बिस्किट्स एंड राइट द नंबर्स. हियर आपको नंबर्स बिस्किट्स के नंबर्स काउंट करने हैं और उन्हें ऐड करके लिखने हैं. यहाँ हियर बिकॉज ऑफ कि 10 है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और हर लाइन में 10 बिस्किट्स हैं. हियर दैट्स वाई 10 इज इक्वल टू 100. तो 100 में अगर हम 1 ऐड करेंगे तो हमारा आंसर क्या होगा 101 होगा. क्लियर. वैसे ही इधर यहाँ भी 100 ही लिखे गए हैं. 10 प्लस 2 इज इक्वल टू 10 प्लस 2 वंस
is equal to 102. Here 103, 105, 106, 107, 108. Clear? We write here 103, 105, 106, 107 or 108. Any problem? Very simple questions. Okay. Now, some exercise for you. पेज नंबर 30, नंबर्स ऑन अबाकस. आपको नंबर्स जो हैं वो अबाकस पे शो करने हैं. हियर ये फॉर आपको समझाने के लिए दिए गए हैं कि इन द अबाकस देर आर नंबर नो बीड्स एट वंस प्लेस एंड टेंस प्लेस. वंस प्लेस और टेंस प्लेस पे कोई बीड्स नहीं दिए गए हैं. वन बीड एट हंड्रेड प्लेस सो द नंबर इज हंड्रेड. हियर क्योंकि वंस प्लेस और टेंस प्लेस में हमारे कोई नंबर्स नहीं हैं, सिर्फ हमारा हंड्रेड प्लेस पे बिट्स दिए गए हैं, तो हम सिर्फ हंड्रेड्स डिजिट्स ही बनेंगे. या बिकॉज ऑफ हंड्रेड प्लेस वन बिट्स इन वन हंड्रेड प्लेस दैट्स वाई 100, टू इन हंड्रेड प्लेस 200, थ्री इन हंड्रेड प्लेस दैट्स वाई 300, फोर इन फाइव इन हंड्रेड प्लेस दैट्स वाई 500, 700 बिकॉज ऑफ बिट नंबर्स ऑफ बिट्स आर 7. Here count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. That's why 900. Here, tens place here, look at the abacus and write the numbers in the boxes here. In ones place 2, we write here 2. And tens place numbers of bits is not here. That's why we write here 0 and 100 place 1. So, same as aapko aise hi काउंट करने हैं और प्लेसेस देख के लिखने हैं. इन वंस प्लेस 3 तो वी राइट हियर 3. टेंस प्लेस पे हमारा कोई नंबर नहीं है तो हम यहाँ 0 लिखेंगे. एंड वंस प्लेस 100 प्लेस पे 1 बिट्स हैं तो हमारा आंसर 103 होगा. ऐसे ही आपको काउंट करने हैं और फिल करने हैं बॉक्सेस में. नेक्स्ट क्वेश्चन सेज हियर सम इम्पॉर्टेंट नोट्स फॉर यू. 9 इज द ग्रेटेस्ट वन डिजिट नंबर. कीप इन माइंड 99 इज द ग्रेटेस्ट टू डिजिट नंबर. जस्ट कीप इन माइंड वेरी इंपॉर्टेंट नोट एंड राइट द नंबर्स नेम. हियर राइट द नंबर नेम फॉर द फॉलोइंग. यहाँ नंबर नेम दिए गए हैं, आपको नंबर्स लिखने हैं. यहाँ प्लेसेस शो करने हैं और तब नंबर लिखने हैं. और यहाँ राइट द नंबर्स नेम फॉर द फॉलोइंग, नंबर नेम क्लियर करने हैं. हियर ओके Today's class is over. After that, we going to next exercise.